हेलो गाइस, आप लोग कैसे हो गाइस। गाइस उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे ही होंगे। गाइस आज की वीडियो में मैं बताने वाला हूँ, अगर आप लोग इंस्टाग्राम से कोई भी रील्स वीडियो डाउनलोड करते हो लेकिन उसमें साउंड नहीं आ रहा है, अगर आप लोग भी साउंड से रिलेटेड कोई भी दिक्कत आ रही है, आप लोगों ने कोई भी रील्स वीडियो डाउनलोड किया है लेकिन उसमें साउंड नहीं आ रहा है, तो आप लोग किस तरीके से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो गाइस। गाइस ज़्यादा टाइम गवाते ना हो, ये वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले आप लोग इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। उसके बाद आप लोग देख सकते हो रील्स वाले ऑप्शन पे मैंने यहाँ पे क्लिक किया है। इसके बाद आप लोग यहाँ पे कोई भी रील्स वीडियो डाउनलोड करते हो तो इसमें साउंड नहीं आ रहा है, तो गाइस पहले इसको कर देते मिनिमाइज। ठीक है, चलिए मैंने इसको मिनिमाइज़ किया। सबसे पहले आप लोग प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। दैट इज़ प्ले स्टोर एप्लीकेशन ओपन करने के बाद आपको सर्च बार में टाइप करना है इंस्टाग्राम। ठीक है, चलिए इंस्टाग्राम मैंने सर्च कर दिया। इसके बाद आपको चेकआउट कर लेना है कि आपका इंस्टाग्राम अपडेट है या नहीं। ठीक है, फिलहाल मेरा आप अपडेट देखने को मिलता है, इसको अपडेट कर लेना है। अपडेट हो जाने के बाद आपको इसको स्क्रॉल डाउन कर लेना है। यहाँ पे लीव की जगह ज्वाइन मिलता है, तो आप लोग ज्वाइन कर लेना है। इसके बाद बैक आ जाना है। बैक आ जाने के बाद थोड़ा सा भी अपडेट हो रहा है, थोड़ा एक और सेटिंग कर लेते हैं। तो आप लोग चेकआउट कर लेना है कि इंस्टाग्राम कहाँ है। ये है इंस्टाग्राम, इसको लॉन्ग प्रेस कर लेना इस तरीके का। इसके बाद यहाँ पे देखने को मिलता है ऐप इन्फो। बाय द वे यहाँ पे क्या होता है गाइस, यहाँ पे कई डिवाइस में ऐप इन्फो आता तो कई भी नहीं आता, तो परेशान नहीं होना। इसको कर देते बैक। इसके बाद फ़ोन की सेटिंग ओपन कर लेना है। देन वाई डिफ़ॉल्ट फ़ोन की सेटिंग सब फ़ोन में अवेलेबल होती है, क्लिक किया है। इसके बाद आप लोग नीचे आ जाना है। नीचे आ जाने का अपने फ़ोन में ध्यान से देखना ऐप मैनेजमेंट, ऐप सेटिंग या फिर ऐप इन्फो या फिर ऐप्स। ठीक है, तो मेरे फ़ोन में देखने को मिलता है ऐप मैनेजमेंट। ठीक है, चलिए दिखा देते, ये है ऐप मैनेजमेंट। तो मैंने यहाँ पे ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक कर लेते। ठीक है, मैंने ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक किया। ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक करने के बाद ऐप सेटिंग पे क्लिक कर लेना है। दैट इज़ ऐप सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन में जितने भी ऐप इंस्टॉल्ड हो जाते हैं तो सारे के सारे यहाँ पे नज़र आ जाते हैं। तो आप लोग यहाँ पे सर्च बार में या फिर फाइंड कर सकते हो या फिर यहाँ पे देख लेना है कि इंस्टाग्राम कहाँ है। ठीक है, अगर नहीं मिल रहा है तो भी परेशान नहीं होना है। तो आप लोग गाइस क्या करना है, सर्च बार में भी फाइंड कर सकते, थोड़ा सा वेट कर लेना। यहाँ पे लोडिंग हो रहा है, तो जो भी आपके फ़ोन में एप्लीकेशन होते हैं सारे के सारे यहाँ पे शो हो जाते हैं। ठीक है, तो हमें इंस्टाग्राम को देखना नहीं मिलता है तो आप लोग यहाँ पे सर्च भी कर सकते हो इंस्टाग्राम। ठीक है, तो फटाफट से फाइंड कर लेते हैं इंस्टाग्राम। तो ये है इंस्टाग्राम, इसको मैंने सिलेक्ट किया है। दैट इज़ सिलेक्ट करने के बाद आपके सामने यहाँ पे कुछ इंटरफेस इस तरीके का नज़र आ जाता है। इसके बाद आप लोग परमिशन पे क्लिक कर लेना है। परमिशन पे क्लिक करने के बाद आप लोग फाइल एंड वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद इसको डोंट अलाउ है तो इसको अलाउ कर देना। ठीक है, मैंने ऑलरेडी अलाउ कर रखा है। इसके बाद बैक आ जाना है। बैक आ जाने के बाद यहाँ पे देखना माइक्रोफोन से, इसको भी यहाँ पे अलाउ कर देना। मैं इसको भी अलाउ कर दिया ऑलरेडी। इसके बाद बैक आ जाना है। बैक आ जाने के बाद आप लोग देख सकते हो स्टोरेज एंड कैच पे क्लिक कर लेना है और इसका क्लियर कैच कर देना। क्लियर स्टोरेज मत करना। ठीक है, तो आपके आगे पीछे होता है क्लियर कैच, तो आप लोग क्लियर कैच कर देना है। मैंने यहाँ पे क्लियर कैच कर दिया है। क्लियर कैच करने के बाद आप लोग देख सकते हो मैंने यहाँ पे क्लियर कैच कर दिया। इसके बाद आपको मिनिमाइज़ कर लेना। ठीक है, मिनिमाइज़ कर लेना, हमने मिनिमाइज़ किया। उसके बाद आप लोग गाइस क्या करना है, इंस्टाग्राम को दोबारा से ओपन कर लेना है। चलिए मैंने यहाँ पे दोबारा से इंस्टाग्राम को ओपन किया है। मैंने यहाँ पे इंस्टाग्राम दोबारा से ओपन कर लिया है। दैट इज़ दोबारा से इंस्टाग्राम ओपन करने के बाद आप लोग यहाँ पे रील्स वीडियो डाउनलोड करोगे तो वो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, सो गाइस उम्मीद करता हूँ गाइस जानकारी आप जानना चाह रहे थे आपको मिल चुकी होगी। तभी भी आपको इंस्टाग्राम रील्स वीडियो को डाउनलोड करते हो और साउंड नहीं आ रहा, तभी परेशानी आ रही है, तो आप लोग प्लीज़ कमेंट कर देना मुझे, हम आप लोग जल्द से रिप्लाई कर देंगे। गाइस नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। टेक केयर, बाय।